नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल सीरीज में, जिसमें हम आपके लिए बहुत अच्छा एक पॉइंट लेके आए हैं। जिन लोगों को भी खांसी की या फिर वॉमिट की, उल्टी आने की प्रॉब्लम है, वो लोग नोट कर लीजिए। हमारे एक पॉइंट आपको बना के दिखाया है मैंने आपके, ये ब्लैक सर्कल है। यहाँ पे आप या तो 15 से 20 बार इससे प्रेस करेंगे पूरे दिन में, हर एक घंटे के बाद। ये जो 2 पॉइंट है K22, या इस पे ऐसे स्टार मैग्नेट लगा देंगे, शाम को लगा देंगे और सुबह निकाल के रख देंगे। इन मैग्नेट को फेंकना नहीं है, ये दोबारा रीयूज हो जाती है। इस तरफ से मैग्नेट लगा देंगे और इसको अच्छी तरह से और टेप लगा के बैंड कर देंगे। ये करेंगे, आपकी खांसी उल्टी की प्रॉब्लम ठीक होगी। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट।